الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآل الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد مؤمنين الكرام ومؤمنين المؤمنات جو بھی قائم ٹی وی کی اس نشریات کو دیکھ رہے ہیں ان کی خدمت میں آپ کا میزبان افتخار مہدی رضوی اپنا سلام پیش کرتا ہے جہاں جاؤں دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا ہم رمضان المبارک میں اسرار رمضان کے عنوان سے پروگرام لے کر آئے ہیں اور اس یقیناً اس پروگرام سے آپ تمام مومنین مومنات مستفید ہوئے ہوں گے کیونکہ مختلف پروگراموں میں مختلف علماء اکرام ہمارے ساتھ ان پروگرام میں شامل رہے ہیں. آج کے پروگرام کا موضوع ہے ہمارا رمضان بخشش کے سامان, رمضان بخشش کا سامان. اس پروگرام میں ہمارے ساتھ عالم دین موجود ہیں, قبلہ کعبہ مولانا قمبر عباس رضوی صاحب جو کہ لندن اونٹاریو سے ہمارے ساتھ اس پروگرام میں شامل ہیں. گناہ گو مصروفیات کے باوجود ہمارے لیے وقت نکال کر آئے. رمضان ظاہر ہے کہ مصروفیات کا دن ہے, مہینہ ہے, اور ان دنوں میں لوگ اعمال میں مشغول رہتے ہیں. خصوصیت کے ساتھ ہمارے علماء اکرام بہت زیادہ بزی رہتے ہیں. ظاہر ہے میں نے قرآن کی سورہ قدر کی تلاوت کی اور اس کے ساتھ ہی انما یرید اللہ لیذھبکم اہل البیت ویطہرکم تطہیرہ کی میں نے تلاوت کی. تو اس تلاوت میں ظاہر ہے کچھ نہ کچھ مقصد یقیناً چھپا ہوگا جو کہ میں نے اس تلاوت کا شرف حاصل کیا. اہل بیت آئمہ طاہرین کے علاوہ جتنے بھی لوگ ہیں وہ گناہوں سے ان کے لیے بچنا بہت مشکل ہے, سوائے اہل بیت آئمہ طاہرین جن کو خداوند متعال نے ان کو پاک و طاہر قرار دیا ہے, اور پاک و طاہر ہیں وہ, اور ان کے علاوہ کوئی بھی گناہوں سے بخشش حاصل نہیں کر سکتا سوائے اس کے کہ خدا کے گرد خدا کے حضور جا کر اپنوں گریہ وزاری کرے. اور اسی گریہ وزاری کے لیے رمضان کا مہینہ جو ہمارے لیے ایک بخشش کا سامان لے کر آتا ہے, اس میں مواقع ملتے ہیں روزے کے ذریعے, عبادات کے ذریعے, شب قدر کی راتوں کے ذریعے ہم خدا ونوطال کے حضور جا کر بخشش کا سامان کریں اپنے لیے, اور اللہ سے اپنے گناہوں کی توبہ کریں, ماضی کے گناہ, حال کے گناہ, اور جو بھی گناہ ہم نے اپنے ہم سے سرزد ہوئے دانستہ اور نادانستہ طور پر, ان سب کے گناہوں کے توبہ کرنے کا یہ مہینہ ہے جس سے ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں. ظاہر ہے انما یرید اللہ لیذھبکم اہل البیت ویطہرکم تطہیرا, ہم اہل بیت کے ماننے والے لوگ ہیں, انہوں نے ہمیں بے تحاشا دعائیں دی بتائی ہیں جس کو ہم حاصل کرتے ہوئے ان دعاؤں کے ذریعے اپنے گناہوں کی بخشش کر سکتے ہیں. ہم آج کے اس پروگرام میں قائم ٹی وی کی جو ایک خصوصی نشریات ہے اس میں قبلہ کعبہ محترم جناب مولانا قمبر عباس رضوی صاحب کو خوش آمدید کہتے ہیں, ان کے ممنون ہیں کہ وہ ٹائم نکال کر یہاں پر ہیں. السلام علیکم قبلہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. قبلہ, جیسا کہ آپ کے علم ہے کہ آج رمضان المبارک میں اس پروگرام کی نشریات قائم ٹی وی کے ذریعے پوری دنیا میں جا رہی ہے, اور ظاہر قائم ٹی وی کوشش کرتا ہے کہ مومنین و مومنات کے لیے بہتر سے بہتر پروگرام کا انعقاد کرے تاکہ ایک دینی معلومات میسر ہو. ظاہر ہے کہ دین سے دوری کا مطلب ہوا کہ شیطان کے راستے پر چلنا, رحمان کے راستے کے لیے ظاہر ہے کہ ہمیں دین کا راستہ تلاش کرنا پڑے گا, اور دین کے راستے کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے اپنے چینلز جو ان پروگراموں کو نشر کرتے ہیں ہم اس میں شامل ہوں اور لوگوں تک معلومات پہنچائیں اور علماء اکرام سے ہم مستفید ہوں. علماء موجود ہیں, ظاہر ہے کہ میں نے پہلے بھی ہر پروگرام میں ایک بات دہراتا ہوں اپنی کہ علماء ہمارے لیے سایہ دار درخت کی مانند ہوتے ہیں, کہ بدبخت ہے وہ قوم جو علماء اکرام کی موجودگی میں ان سے مستفید نہیں ہوتی ہے, اور چے جائے کہ ان تک پہنچے اور ہم خود ہی جو ہے مسائل کے حل نکالنا شروع کر دیتے ہیں بنسبت اس کے کہ ہم علماء تک رجوع کریں. تو آج کے اس پروگرام کا موضوع جس طرح سے قبلہ ہے کہ رمضان بخشش کا سامان, اس حوالے سے آپ کچھ بیان اپنا کیا دیتے ہیں اس میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لي صدري يسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
आपने बहुत अच्छा थोड़ा सा सेंट्रल आइडिया दिया कौम को। ये बहुत अच्छा बाबरकत महीना है बेशक, और इसकी नेमतों को हम शुमार नहीं कर सकते। अल्लाह अपनी नेमतों को रोक नहीं रहा है, हालांकि उसने नेमतों को तमाम करके अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु लकुम नेमति, तमाम नेमतें तमाम करके भी वो नेमतों की बारिश कर रहा है। वाह, ये करीम उसकी करामत है। वो अपनी करामतों को रोकता नहीं है, अपनी हुज्जतों को तमाम कर रहा है। कल को बंदा ये ना कहा कि मेरे मालिक काश तो मुझे एक और चांस दे देता तो मैं अपने अमाल अपनी खुताइयों की तेरी बारगाह में तौबा करता। तो ये महीना असल में एक दस्तक, एक नॉक, हमारी जिंदगी मसरूफ जो चल रही थी उसमें एक दस्तक दी उसने, ये बंदे आ मेरी बारगाह में वापस आ जा। वाह, तू अपना मकसद हयात समझ, जिस दिन के लिए तू दुनिया में आया उसको समझ, और दुनिया की मसरूफियत से वक्त निकाल के मेरी बारगाह में मैंने इस महीने को तेरे लिए सजाया ताकि तू उस रास्ते पे चल जो नेमतों से शफातों से और जन्नत की तरफ जाता। तो मान ली अल्लाह का ये सब में बड़ा करम हम पे इस महीने का कि उसने अपनी नेमतें करामतें भर दी, और वो बार बार ये कह रहा है मेरे बंदे देख, जब तक के तू तौबा नहीं करेगा, जब तक के तू तौबा नहीं, तेरा नफ्स क्लीन नहीं होगा, तेरा नफ्स साफ नहीं, और नफ्स की क्लीनी पर ही बारगाह इलाही से नेमतें शुरू होती है। तो आपने नफ्स को साफ सुथरा करने का मौका हर एक को फराहम कर रहा है। अब है हम पर कि हम उसकी इस कॉल पे किस तरह लबैक कहते। तो खुदा तो हमारे लिए नेमतों की बारिश करे चला जा रहा है, और उसने इस महीने को सजा, इसलिए उसने इस महीने को अपना नाम दिया, और नाम इसलिए दिया कि वो मेजबान है और हमको मेहमानी के लिए कह रहा है कि आ मैं तेरी मेहमानी करूं। अब किस तरह आपको मेहमानी करनी है, इसके लिए आपको खुदा की मार्फत की जरूरत है। जितनी जिसकी मार्फत होगी वो उस इस रमजान शरीफ का एहतराम उतना ही करे। क्या कहने हैं उस मार्फत के बिना पर जो इबादत शुरू होगी वही अल्लाह का करम है और वही शफात है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत ही खूबसूरत अंदाज से आपने इब्तदाई बयान में आपने तमाम चीजों को बयान किया। क़िबला, बात यह कि जाहिर है कि खुदा ने हमें मौका फराहम किया है, और बार बार अल्लाह हमें मौका देता है कि हम अपने गुनाहों की बख्शिश के लिए जो है इस राह को इख्तियार करें, और ताकि गुनाह की बख्शिश हो जाए, और हम जो है खुदा ने जन्नत बनाई इसीलिए कि उसमें लोगों को दाखिल करें। और जाहिर है कि जो लोग हठधर्मी करेंगे, शैतान जैसी हठधर्मी पर तो लावा, और तो बहुत ज़ाहिर दोज़ख उनके लिए मौजूद, लेकिन खुदा ने नज़ा की कैफियत तक के आलम तक में अगर कोई अपने गुनाहों की बख्शिश कर लेता है, दुआ मांगता है खुदा से गिड़गिड़ा के, तो वो रहीम व करीम है, वो यकीनन जो है माफ़ कर देता है। और ज़ाहिर रमज़ान का महीना है, इस पे हम अपने रब के मेहमान भी होते हैं। हमारा एक मौजू था प्रोग्राम का, इसी प्रोग्राम का मौजू था कि रमज़ान रब के मेहमान, तो ये भी ज़ाहिर है कि हम इस मौजू को हमने इसमें मुख्तलिफ मौजू बयान किए हैं, तो ये मौजू भी था ज़ाहिर है कि हम रब के जब मेहमान हैं तो मेहमान मेज़बान जो है वो ज़ाहिर है कि मेहमान की आओ भगत करता है। तो जब मेहमान जाकर खुदा से गिड़गिड़ा के दुआ करेगा, मांगेगा, बख्शिश का सामान करेगा, तो यकीनन रब्बुल आलमीन हमें माफ़ कर देगा। इसमें एक सवाल है कि रमज़ान का महीना जो है ये हमारे लिए बख्शिश का सामान कैसे लेके आता है, मतलब हमें इसमें अपने आमाल अपने फेल अपने किरदार मामलात को किस तरीके से लेके चलना चाहिए। देखिए, जैसे कि मैंने कहा कि वो तो तैयार है बख्शने के लिए जी, उसने तो अपने दरवाजे खोल दिए तौबा के। और प्रोग्राम के हवाले से जो आपने बहुत खूबसूरत प्रोग्राम, क्योंकि देखिए मेरे मौला की पूरी जिंदगी रही वो यही कहते थे मुझसे पूछ, सवाल पूछने का मतलब यही है कि जमीन ईमान तुख्म रेजी के लिए तैयार है। तो इस मौके पर जो आपने सवाल किया कि जमान में बख्शिश का सामान, तो देखिए
आम दिनों में जो इबादत आपको की करते हैं उसका सवाब आपको उतना ही मिलता है। जी। लेकिन जो दिन है रमजान शरीफ, इसके दिन ही नहीं इसकी रात भी बरकत है। इस दिन की खसूसियत यह है कि इस दिन में आप एक छोटी छोटी सी भी इबादत करते हैं, अल्लाह उसको आपको बोनस दे रहा है। जैसे आप कभी किसी स्टोर में ग्रोसरी में जाते हैं तो वो कहते हैं बाय वन गेट वन फ्री। अल्लाह ने ये तमाम लोगों के लिए ये रखा है कि बाय वन गेट वन फ्री, ले आज तू एक इबादत कर मैं तुझे 10 दूंगा। सुभान तो दुनिया के लोग तो 2 देते हैं, वो 10 दे रहा है, देखिए ना, वो 10-10 दे रहा है। क्या कह रहे हैं, ये नहीं कि दिन बेशक खाली इसकी इबादत है, रातें इसकी इबादत है। आप अगर उसका नाम लेते हुए सुकून से सो भी जाएं तो भी सांसें जो चल रही हैं वो भी सुभान अल्लाह। खुदा ने क्या इस महीने को सजाया है कि आप देखिए एक माहौल बन जाता है कि अफतारी का सामान हो रहा है, बड़े बैठे हुए हैं, छोटे जा जाके सामान लेकर आ रहे हैं, घर में बैठे कोई नमाज पढ़ रहा है, कोई तस्बीह पढ़ रहा है, कोई कोई मसले का हल मालूम कर रहा है। इस माहौल को देखिए कि इस माहौल में कितना प्यार मोहब्बत, वो लोग जो दुनिया की मसरूफियत में पूरे पूरे दिन दिन हफ्ते एक दूसरे की शक्ल नहीं देखते, लेकिन ये बाय मुहर्रम का रमजान का महीना जिसमें अल्लाह ने इस चीज को क्रिएट कर दिया कि एक दूसरे से मिलकर आपस में अखुवत का सामान पैदा कर, वो जितनी बातें जितनी खूबसूरती से। कॉल आई है, कॉल ले लेते हैं तो कुछ सवाल। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, मैं फातिमा बात कर रही हूँ। मुझे किबला से 2 मुख्तसर सवाल करने हैं। जी पूछिए। मेरा पहला सवाल ये है कि मैंने 2 साल अपनी जिंदगी में रोजे नहीं रखे बीमारी की वजह से, और उसमें मैंने फिदिया जो है वो अदा कर दिया उस साल का रमजान का। तो मुझे ये बताइए, अब मैं बाकायदगी से रोजे रख रही हूँ, लेकिन अभी भी मुझे ऐसा लगता है कि मैं सही तरीके से कदा रोजे नहीं रख सकती। तो क्या वो जो 2 साल मैंने रोजे नहीं रखे और उसके फिदिया अदा किया है, क्या वो मुझे उसकी कदा रखनी है या नहीं? और दूसरा सवाल मेरा ये है कि हम मोजे पहन कर जो नमाज पढ़ते हैं तो हमारे पोर जो है वो नहीं मतलब यहाँ कैनेडा में हमारे पैर पे नहीं जमीन पे नहीं आते, उस पे हमारी नमाज हो जाती है या नहीं? जी बहुत शुक्रिया, आपने सवाल किया और कायम टीवी की नशरियात में आप शामिल हुई, और किबला यकीनन उन्होंने सवाल सुन लिया है आपका और इसका जवाब यकीनन देंगे, और इसी तरह से कायम टीवी की नशरियात को देखती रहिए और अपने उलमा इकराम से रुजू करते रहें। यकीनन आप तमाम मसाइल का हल उलमा के पास है और उलमा अमीन भी हैं, और मसले मसाइल उलमा इकराम से पूछे जाते हैं तो उसके वो यकीनन जो है जवाब हम तक पहुँचाते हैं। बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। इब्राहिम, इनके 2 सवाल थे। एक सवाल तो इनका ये था कि जो हम रोज़े जो रह गए हैं कज़ा, उसका फिदिया अदा कर दिया है उन्होंने, जो उसका जो कफारा होता है वो जो भी है वो अदा कर चुके हैं वो, क्या उसके बावजूद भी वो रोज़े उनको रखने हैं? पहला सवाल सवाल या बहुत अच्छा सवाल है और आम सवाल है ये। अगर वो फिदिया दे चुकी हैं तो अब उनको रोज़ा नहीं रखने, वो अपने दिल को ये सुकून में ले आए कि उन्होंने खुदा के कानून की पाबंदी कर ली और जैसा खुदा चाहता था उन्होंने वही अंजाम दे दिया, अब उनको बार बार उसका रोजा कजा नहीं रखना। कि या तो आप रोजा कजा या उसका फिदिया दे दें, तो जब फिदिया दे दिया तो आप रोजे की जरूरत। अच्छा अच्छा दूसरा सवाल मैं समझ नहीं सका, मोजे का कुछ क्या? दूसरा सवाल उनका ऐसा था कि मैंने लिख लिया था सवाल उसको। वो कहती है कि हम मोजे पहनकर जो नमाज पढ़ते हैं, मोजे पहन के जहाँ नमाज में नमाज पढ़ रहे होते हैं, तो जो जिसमें हमारा सजदे में जाने में जो हमारे अंगूठे जो होते हैं पाँव के, उसके जो पोर होते हैं नाखून से नीचे वाले जो जिल्द होती है हमारे, इसके वो टच होनी चाहिए जमीन पर, तो क्या मोजे पहनने के बाद तो वो टच ही नहीं होती है? तो बीच में जाहिर है कि जमीन पे तो वैसे भी टच नहीं होती, वो तो बीच में जहाँ नमाज होती है तो जमीन, देखिए सजदे के लिए है रिक्वायरमेंट कि आपका सजदा जो है वो मिट्टी पर, जमीन पर, या वो चीजें जो खाई नहीं जाती उस पे होगा। अब रह गए आपके हाथ और आपके पैर और घुटने, इट डजंट मैटर, उससे उनको कोई नमाज पे उनकी फर्क नहीं आता, फर्क नहीं पड़ेगा, दे डोंट नीड टू वरी।
वरी रहे इस बात पे कि उनका सजदा जो है वो कपड़े पे ना हो। सजदा जो है खाने पीने की चीज पर नहीं होना चाहिए, बस उस पे होना चाहिए कि जो यस कि जिसको हम खाते पीते नहीं है, यस बेहतर हाँ उसको जाहिर है कि मट्टी है या चटाई है, इस तरह की चीजों पे यस बस हमारा यस सजदा जाहिर है कि यस जायज है। यस तो जाहिर है दोनों सवालात के जवाब मिल गए होंगे। और ये असल में होता ही है किबला के बाज औकात हमारे जहन में छोटे छोटे से सवालात होते हैं कि जी वजू करने में पाँव पे छींटे पड़ गए तो क्या मसा उस पे हो जाएगा नहीं हो जाएगा, इस तरह के सवालात होते हैं लेकिन हमारे जहन में होते हैं, लेकिन हिचकिचाहट के बावजूद की वजह से लोग सवालात ये नहीं करते हैं कि आमतौर पर टीवी की नशरियात जो होती है उसमें जो प्रोग्राम होते हैं, जैसे कायम टीवी ने इस प्रोग्राम का इनेकाद किया तो उसमें भी लोग जो है हिचकिचाहट में फोन करके सोचते हैं कि लोग क्या कहेंगे कि मामूली सा सवाल पूछ लिया कि इसको ये भी नहीं पता है, हालांकि हमें खुद नहीं पता होता है। मतलब सही बात है हम जिंदगी उसमें ही गुजार देते हैं कि हम शायद पूरी जिंदगी गलत ही वजू करते करते जिंदगी गुजार देते हैं कि हम हिचकिचाहट में झिझक में और अपने ऊपर जो सफेद लिबादा हमने ओढ़ा होता है उसकी बिना पर जो हम सवाल नहीं कर पाते हैं। तो उलमा इकराम हमारे जाहिर के मौजूद होते हैं वो चीजों को समझते हुए, जिस तरह हम डॉक्टर के पास जाते हैं ये भी एक बहुत बड़ा इल्म है, हमें उलमा इकराम तक रुजू करना चाहिए। अगर हम किसी आलिम के पास गए फर्ज करें कि उसके पास उसका जवाब अगर नहीं है तो ये भी कोई ऐसी मायूब बात नहीं है, क्योंकि हर आदमी हर फील्ड में बहुत ज्यादा एक्सपर्ट भी नहीं बेशक होता है, उससे बेशक टाइम ले सकते हैं वो स्टडी करके किताबों, क्योंकि इसके जवाब जाहिर है कि ऑथेंटिक जवाब देने होते हैं, एक शरई मामलात की बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। ये कोई आम टीवी चैनल्स के प्रोग्राम नहीं हो रहे होते हैं कि आप आए और किसी मौजू को छेड़ दिया और उस उल्टी पुलटी बहस बहस करके करते कराते जी वो प्रोग्राम खत्म हो गया तो वो उस चैनल्स ने तो अपनी रेटिंग बढ़ा दी और बढ़ाने के बाद से एक इश्यू बन गया पूरी दुनिया के अंदर, जी ये चल रहा है वो चल रहा है करके चले गए। यहाँ शरीयत के जो तकद्दस है वो मजरूह होता है, उस पर एहतियात है। सवाल नहीं है, जवाब नहीं आ रहे, उलमा इकराम भी ज़ाहिर इंसान है, उनकी स्टडी का भी अपने एक महदूद दायरा है, उस कुछ नहीं आप पूछ लें। आलिम भी आपको कह सकते हैं कि हमें अभी आप 2 दिन का टाइम दे दें, मैं किताबों से देख लेता हूँ, मजीद कुरान की आयतें देख लेता हूँ, आयमा के जितने कौल हैं वो देख लेता हूँ, हदीसें चेक कर लेता हूँ, उसके बाद से मैं आपको जवाब देता हूँ। ये भी कोई मायूब बात नहीं है, क्योंकि ये एक बहुत बड़ी फील्ड है, बहुत बड़ी फैक्ट्री है जिसपे वर्क हो रहा होता है ये। तो जाहिर है ये एक उमूमी सवाल इन्होंने जाहिर किया, लेकिन ये एक बहुत अहम सवाल यूं बन जाता है कि बहुत से लोगों को ये भी नहीं पता है, बहुत सारे लोगों को ये भी नहीं पता है कि ये जी मोजे पहनकर हम जो है जाहिर पांव जो हमारे अंगूठे होते हैं उसकी पोर लगनी चाहिए, लेकिन क्योंकि हम जानमाज पे ही नमाज पढ़ रहे होते हैं तो अगर मोजे भी पहने हैं तो कोई हर्ज नहीं है, सिवाय हमारा सजदा, जैसा आपने बताया कि सजदा हमारा जो है वो हमारा ऐसी मट्टी पर या ऐसी चीजों पर होना चाहिए जो कि खाने पीने में इस्तेमाल नहीं होती है। तो जाहिर है वो मुतमईन हो गई, पहले सवाल का जवाब भी आपने दिया कि भाई अगर फिदिया अदा कर दिया गया है किसी रोजे के कजा रोजे का जो कि नहीं रखे गए हैं, तो अगर फिदिया अदा कर दिया गया है तो उस सूरत में वो दिल को मुतमईन रखें कि उन्हें वो रोजे नहीं रखने हैं, अब आगे जो अपने फर्ज रोजे हैं जो वाजिब रोजे हैं उनकी अदायगी वो उसी अंदाज से करते रहे। यहाँ मैं हम एक बात की वजाहत जी करूँ जी जी डॉक्टर बिल्कुल सर बिल्कुल के, किबला देखिए आपने बहुत अच्छी बात की कि हेजिटेशन नहीं करनी चाहिए। मासूम जी फरमाते हैं कि बे इल्मी के हजारों सजदे, इल्म का एक सजदा बेहतर। क्या कहने, देखिए बे सुभान अल्लाह इल्मी के सुभान हजारों सजदे कर लिए, अगर इल्म से एक सजदा कर ले तो वो बेहतर है हजारों सजदे। बिल्कुल क्या कहने, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत अच्छी बात आपने की इस मामलात में। जाहिर है कि बेयकीनी के साथ यकीन इबादत आएगा किए नहीं। जा रहे हैं किए जा रहे हैं और इल्म भी नहीं है वो हमारी, देखिए इसके अंदर मैंने मेरी भी किसी साहब से बात हो रही थी कि हमें जो दीन ने शरीयत ने हमें पावर, या तो शरीयत को मानो या शरीयत का दायरा छोड़ के बाहर निकल जाओ, ये दो बेशक रास्ते बिल्कुल हैं, कोई और तीसरा रास्ता नहीं है। मतलब ये भी सही कि हम गलत काम करें उसको भी कहें ये भी ठीक है, और सही काम हम कर रहे हैं कहें ये तो ठीक है, लेकिन ये जो हम कर रहे हैं ये भी ठीक है, तो फिर हम उस तरफ चले जाते हैं कि यजीद अपने दरबार में क्या कर रहा था, हाफिज कुरान बैठे हुए थे और उसके पास बहुत सारे उलमा, लेकिन वो अपनी मर्जी के फतवे दिलवाने की कोशिश करता था, ये था, यही तो चीजें थी, मामला थी, तो खराब आज भी जो मामला तक इस तरफ लेके जाते हैं तो बहुत खराबी की तरफ चला जाता है। तो हम जाहिर है कि दीन में उलमा इकराम से रुजू करना चाहिए, पूछना चाहिए, और बगैर यकीन के और बगैर इल्म के अगर हम सजदा भी कर रहे हैं तो वो जाहिर बेमायने है, वो कहीं नहीं जा रहा, क्योंकि अगर हम एक गुसल भी करते हैं और उसको
उस तरीके से बजा नहीं ला रहे हैं तो हम ताहिर ही नहीं है। बेसिक यहीं से चलता है। और फिर वजू एक इसमें रूहानियत है, मामला छुपे हुए हैं, बहुत सारी चीजें छुपी हुई है कि आया ये तरीका क्यों है, ऐसे क्यों कर रहे हैं, बड़े बड़े शैम्पू और महंगे से महंगे शैम्पू से जो नहा के बाहर आ जाए तो वो क्यों नहीं हो रहा है। तो जाहिर है कि ये उलमा इकराम से बेहतर जानते हैं बहुत बेहतर तरीके से, क्योंकि वो हमें सिर्फ आगे की चीजें बता देते हैं जो हमारे सवाल होते हैं उसके जवाब, बाकी जो दीनी किताबें हैं अगर वो खुल कर बैठ जाएंगे कि इसकी वजह ये है इसकी वजह ये, तो फिर जो है वो तो फिर जिंदगी बीत जाएगी एक आदमी को समझाते हुए। इसी जमन में क़िबला एक सवाल आया कि रोजे के बारे में, जाहिर है कि रमजान का महीना है, अभी ज़रबत मौलाए कायनात मुश्किल कुशा अली अपने तालिब इस्लाम की शहादत के दिन भी गुजरे हैं, तो एक सवाल आ गया था कि रोजे के बारे में हम मौलाए कायनात मुश्किल कुशा अली अपने तालिब इस्लाम से हम क्या दर्स लेते हैं कि मतलब रोजा को किस तरह से रखा जाए, उनसे हम क्या सबक हासिल करते हैं। बहुत अच्छा सवाल किया आपने। बेशक वो इमामुल्मुत्तकीन, इमामुल्मुत्तकीन और वो मुत्तकियों के इमाम, उनसे हम खाली रोजा ही नहीं, हर पहलू से आप दर्स ले सकते हैं। हर पहलू से, जो भी पहलू आपके पास है, आप सवान उम्री मेरे मौला की खोल लें, आपको दर्स मिल जाएगा। जी जी बिल्कुल। खास तौर पे इस हवाले से, माह रमजान के हवाले से, मेरे मौला का दस्तूर था कि साल में वो दिन जिनमें रोजा रखना हराम है, या तो आप रोजे से होते थे या फाके से, आपका ये जिंदगी गुजारने का तरीका था ये कि आप फरमाते हैं कि अली चाहे तो बेहतरीन गजा खा सकता है, ज्यादा से ज्यादा खा सकता है, लेकिन अली का नफ्स ये गवारा नहीं करता कि मैं तो पेट भर के सो जाऊं लेकिन अरब के हजारों लोग भूखे। एक क्रिश्चियन राइटर है, वो अपनी किताब में लिखता है, मैं नाम उसका भूल रहा हूँ, वो अपनी किताब में लिखता है कि मैंने दुनिया का कोई ऐसा हाकिम नहीं देखा जो अपना पेट भर के सो जाए और अवाम भूखी रह जाए, और वो अगर कोई जात थी तो वो अली इब्ने अबी तालिब। मेरा मौला फरमाते हैं कि अपने शिकम को इतना ना भरो कि तुम उसको हजम करना मुश्किल हो जाए, उतना खाना खाओ जिसे तुम हजम करो, उतना नहीं कि तुम उसको हजम ही ना कर सको। क्या कहने, और लज्जतों को दूर रखो, खाने की ज्यादती आपको गुनाहों की लज्जतों की तरफ ले जाती है। बिल्कुल। और जितना आपके खाने की तमन्ना कम होगी और रिस्क की आमदनी जो आप फरमानी करते हैं खाने में उसको कम करेंगे तो खुदा आपके रिस्क में और इजाफा करेगा, बेशक नहीं कि वो रोक लेगा, वो और देगा। किसी के सवाल पर मौला से पूछा गया, मौला ने कहा कि मौला से पूछा गया कि मैं अब सीधे रास्ते पे आना चाहता हूँ, दीन सीखना चाहता हूँ, इल्म हासिल करना चाहता हूँ, मौला फरमाइए स्टार्ट कहाँ से करूँ, वेयर आई बिगिन। अब मेरा मौला फरमाता है कि सबसे पहले अपने शिकम को खाली करो, खाली पेट से इल्म आएगा, पेट भर के इल्म नहीं मिलने वाला। क्या यही मेरी शान है मौला की, अगर हम इन तीन चार चीजों को अपना जिंदगी का मिशन बना लें कि हम भी अपने मौला के नक्श कदम पे चलेंगे, तो मैं समझता हूँ कि दुनिया में जो भूखे रहते हैं, जिनको जिनको खुराक नहीं मिल सकी, वो सब खत्म हो जाएंगे। किसी ने मौला से यह भी पूछा कि मौला ये क्या अल्लाह का इंसाफ कि एक शख्स तो पेट भर के खा के सोता है, दूसरा भूखा रह जाता है। आपने फरमाया कि जो ज्यादा खाता है वो उस शख्स का भी खाना खा लेता है जो भूखा रह जाता है। क्या कहने, वाह वाह वाह, क्या कहने, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ज़ाहिर है आपने एक बात मौला कायनात मुश्किल कुशा अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम के बारे में आपने बयान की, मौला अली के बारे में ज़ाहिर है कि हमें दर्स मौला से लेना चाहिए और ज़ाहिर है सीखना भी चाहिए, जब हम उनकी पैरवी करते हैं तो उनके हर अमल को अपनाने की कोशिश करनी चाहिए। कि रातों को मौला अजनास तकसीम किया करते थे और लोगों को घरों पर पहुँचाया करते थे ज़रूरतमंदों के, खुद भूखे पेट सोते थे। अहले बैत के घराने की शान ये रही है कि दरवाजे पे कोई आ गया रोजा अफ्तार करने जा रहे हैं तो वो अफ्तार पूरा उठाकर फकीर को दे दिया। ये अहले बैत के घराने की शान है कि तकसीम करना, यही चीजें हमें सीखनी चाहिए। जैसे आजकल
कोरोना वायरस का मामला चल रहा है और लोग जो हैं अपने घरों में कैद हो गए। बहुत सारे लोग जाहिर है इसमें ऐसे भी होंगे जिनके घर में बहुत सारे मसाइल, माशी तौर में मसाइल पैदा हो गए होंगे। आप अच्छे जाएंगे, हम सिर्फ कनाडा की हद तक या अमेरिका, कनाडा, यूरोप कंट्रीज की साइड पे अगर ना देखें और भी दीगर जो ममालिक हैं उन मुल्कों में कितनी परेशानियों का बायस है। तो वो भी अगर उनकी इमदाद करने के लिए लोग इस रमजान मुबारक में निकलते हैं और जाके उनके घरों तक तो गजाएं पहुंचा रहे हैं या उनके घर पे राशन पहुंचा रहे हैं या उनके किसी तौर पे मदद भी कर रहे हैं, तो मैं समझता हूँ कि मौलाए कायनात मुश्किल कुशा अली अपने ताले सलाम की ही बेशक पैरवी करते हुए ये काम कर रहे बेशक हैं, क्योंकि दर्स उन्होंने ही दिया है दरे अजीम कि उसी के अमल पैरा हो रहे हैं। वरना तो दिल इतने सख्त हो जाते हैं कि लोग सोचते हैं कि ये राशन आज हम बांट देंगे, कल हालात क्या होने जा रहे हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कि हमारे घर पे खाने को ना हो। तो लोग ये भी सोच सकते थे, जो लोग तकसीम कर रहे हैं जाहिर है उनको सलाम है हमारा। और हम मौला कायनात के बारे में आपने बयान किया कि मौला ने कहा मतलब इतना खाओ कि जो तुम हजम कर सको, इतना मत खाओ कि वो तुम्हारे लिए बदहजमी का सबब बन जाए। इस हवाले से एक रमजान के महीने में जाहिर है कि हम खाने पीने से भी इज्तनाब करते हैं और सारा दिन बचते हैं और रोजे के मामला में रहते हैं, ताकि हम पानी नहीं पीते, कुछ खाते नहीं है। तो रमजान की जो महीना पूरा गुजरता है 30 दिन या 29 दिन, तो इसमें हमारे जिस्म पर इसके क्या असरात मुरतब होते हैं, ये माशरती एतबार से और साइंसी एतबार से मतलब क्या होता है हमारे जिस्म पर इसका? देखिए, असल में रोज़ा जो है वो खाली पेट का नहीं है, जी खाली जिस्म का नहीं, बल्कि पूरे अज़ा का है आपके जिस्म। क्या कहने, बेशक। बीबी फरमाती हैं कि रोज़ा सिर्फ पेट का नहीं है, भूखे रहने का नाम नहीं है, जी जी बिल्कुल। बल्कि रोज़ा आंखों का रोज़ा है, जबान का रोज़ा है, कानों का रोज़ा है, हाथों का रोज़ा है। अब रह गई कि इसकी साइंटिफिकली क्या जी इफेक्ट पड़ते हैं बॉडी पे। तो अगर आप साइंस की मुताला करें तो आपको मालूम होगा कि कुछ बीमारियां ऐसी हैं जिससे डॉक्टर स्पेशलिस्ट ये मशवरा देते हैं कि इनको कुछ ना दें, कई कई दिन तक कुछ ना दें। जी तो उससे ऑटोमेटिकली जब पेट खाली होता है उस बीमारी का इलाज होता है। और आपने देखा होगा जब भी आप डॉक्टर के पास जाते हैं या हकीम के पास, वो आपसे ये सवाल नहीं करता कि क्यों नहीं खाया, वो ये कहता है क्या खाया, क्या खाए, बिल्कुल क्या खाया। क्या कह रहे हैं भाई, सुभान तो अल्लाह। इससे हम लोगों का ये तसव्वुर या कुछ लोगों का ये जहन में बैठ जाता है कि पानी जिस्म में कम हो जाए या खुराक कम जाएगी तो खून बनना कम हो जाएगा, वीकनेस आ जाएगी। डॉक्टर कहते हैं कि अगर 2-3 दिन तक भी तुम्हें कुछ ना मिले तो तुम्हारे बॉडी में इतनी एनर्जी है कि तुम क्या कहें, सर्वाइव हाँ हो सकते हो। ये तुम्हारा तुम्हारे तुम्हारा खौफ है खाली, जो हवस तुम्हारे दिल में बैठ गई है कि मुझे तीनों वक्त के खाने खाने। जी वो कभी मशवरा नहीं देते, वो कहते हैं ये कुछ नो नो प्रॉब्लम, ना खाने से कुछ नहीं होगा, खाने से बिल्कुल, होता। खाने से होगा बिल्कुल। देखिए ये वही वाली बात हो गई कि मौला अली ने अपने जमाने में अब कितना कुछ बताया है और सलोने सलोनी का कहते रहे, और लोगों ने सवालात जो है ना उस नौयत के मौला से नहीं किए जो कि करने थे, जो कि आज बहुत कुछ हासिल करते। आप देखेंगे जो दूसरी कौम के लोग हैं वो रिसर्च में जा रहे हैं तो मौला कायनात की किताबों से ही वो बहुत कुछ हासिल करते हुए लिख रहे हैं। कि मैंने डॉक्टर कल्बे सादिक साहब की किताब पढ़ी थी कुरान और साइंस, तो उसमें भी एक सवाल ऐसे ही किया गया था कि मौला से सवाल किया कि जमीन से लेकर सूरज तक का कितना फासला कितना है। आज जो फिजिक्स पढ़ रहे हैं लोग वो फिजिक्स के ही फॉर्मूला उस पर अप्लाई किया गया, और वो अप्लाई करने के बाद से वो डिस्टेंस पूरा निकाला गया। तो मौला अली ने तो उस जमाने में जो है वो डिस्टेंस निकाल के बता दिया था कि इतने घोड़े स्पीड से दौड़े तो इतने दिन में इतना सफर तय करें तो इतना फासला है, तो वो स्पीड एंड वेलोसिटी को जो है डिस्टेंस से जब आप करते हैं फिजिक्स के अंदर, तो जो रिजल्ट आता है डिस्टेंस के एस इज इक्वल टू वी टी का जो फॉर्मूला लगता है, आप साइंस के स्टूडेंट रहे हैं क़िबला, आपको पता ही होगा कि उससे ही मौला अली ने उस जमाने में बता दिया और हमने सोचा नहीं, और हम अब मामलात के झगड़ों में फसादों में उलझ के रह गए। वरना आज मुसलमान जो है उनका साइंस पे कब्जा था, जाबिर बिन हयात से लेके अबू अली सीना तक के जितने भी गुजरे हैं साइंस पे कब्जा था, आज नहीं है, माजरत के साथ तमाम लोगों से, कि आज हम बहुत पीछे खड़े हुए हैं, हमारे रिसर्च नहीं है, मामलात नहीं है, हम एडवांस टेक्नोलॉजी को हासिल नहीं कर रहे हैं, क्योंकि जब इमाम जमाना आएंगे तो यकीनन उनको ऐसे ही लोग चाहिए होंगे जो कि एडवांस टेक्नोलॉजी से वाकफियत रखते हुए हों। आपने एक जिक्र किया कि
बीबी का जिक्र किया तो उस हवाले से एक सवाल फौरन आ गया मेरे जहन में कि लैलतुल कद्र को हम बीवी से जनाब सैदा से मंसूब करते हैं लैलुल कद्र को, तो ये हम किस तरीके से साबित करते हैं कि लैलतुल कद्र जो है वो जनाब सैदा से मंसूब है, इसको किस तरह से एक शख्स इमाम जाफर सादिक अलैहि सलाम की आप। खिदमत में हाजिर हुआ और बड़ा अफसरदा था, और उसने आके ये सवाल किया कि मौला मुझे बहुत अफसोस हुआ कि मुझसे लैलतुल कद्र की इबादत छूट गई, शब कद्र की, और मैं इसको किस तरह पूरा करूं। तो आपने कहा तू एक तस्बीह, तू क्या समझता है कि लैलतुल कद्र क्या है? लैलतुल कद्र नाम है मेरी दादी जहरा सुभान अल्लाह। अलैहि सलाम। आपने कहा कि तू फिक्र ना कर, एक तस्बीह मेरी दादी के नाम की पढ़ और उनको हदिया कर, तुझे वाह। अल्लाह वही सवाब देगा जो लैलतुल कद्र में तू पढ़। अब रह गया कि बीबी से ये रात किस तरह मंसूब की जाती जी है, जी या इस लैलतुल जी कद्र का नाम किस तरह बीबी से मंसूब करके कहा गया। तो इसकी वजाहत यही है कि लैलतुल कद्र में क्या होता है कि लैलतुल कद्र बराबर है 1,000 महीनों की रातों की इबादत से। वाह। तो 1,000 से मुराद 1,000 नहीं था, क्योंकि अरब में 1,000 से ज्यादा गिनती नहीं थी, जी, वो 1,000 को एक बहुत बहुत बड़ा नंबर समझते, तो समझते अल्लाह थे। ने उसको इस्तेमाल किया ताकि वो अरब बद्दू समझ सके कि इसकी एक रात। तो जब एक रात आपको आपकी इबादत से, आपके गुनाह, आपके पिछले तमाम जो आपने कोताहियां की, इबादत आपकी, सब माफ कर देता है अल्लाह, और कहाँ भेज देता है? शफात की तरफ, जन्नत की तरफ रास्ता मैंने क्या बख्श कहते दिया हैं। तुझे एक रात। अब आप सोचिए कि इसी को आप बदलिए कि बीबी किसी के ऊपर नजरे करम कर ले तो आहा, उसका सुभान क्या अल्लाह, अंजाम होगा। वाह, मौला फरमाते हैं कि क्या आपका नाम फातिमा इसलिए रखा गया कि फातिमा के मायने आग से छुड़ाने वाली। आहा, तो लैलतुल कद्र क्या कर रही है? आग आग से छुड़ा रही है, वाह और वाह बीवी का लकब दिया वाह, आग से छुड़ाने वाली। फरमाते सुभान हैं कि अल्लाह। महशर में मेरी दादी शफात का जरिया बनेगी और लोगों बेशक को आग से छुड़ाएगी। अब वो लोग कौन होंगे? बेशक, अब जाहिर है वो लोग वही हैं, बीवी जिनकी वलायत के लिए, जिसके लिए दरबार में गई उसके मानने वाले, वाह। बीवी जिस जिसके लिए रोती फिरी कि मेरे बच्चे का कोई रोने वाले, उनके चाहने वालों शफात का वसीला बनेगी। मिसाल ये ले लीजिए आप कि जब इमाम हुसैन इस्लाम कर्बला की तरफ चले और हजरत हुर ने आपको एक मुकाम पे रोका और कहा कि मैं आपको आगे ना जाने दूंगा, तो मेरे मौला ने कहा कि तेरी माँ तेरे गम में बैठे। तो इस पर उसने कहा कि मैं आपकी माँ का तो नाम बगैर वुजू के भी नहीं लेता। हाय हाय। ये एहतराम उसको कहाँ ले गया? वो जहन्नम की तरफ था, लेकिन इज्जत जहरा उसको जहन्नम से जन्नत की तरफ। क्या कह रहे हैं। तो देखिए ये बन गया कि लैलतुल कद्र का नाम है मेरी बीबी फातिमा तो जहरा अलैहि सलाम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बेशक यकीनन ज़ाहिर जनाबे सैयदा सलामुल्लाह अलैहा जो है वो मरकज है, चाहे सुलह हुदैबिया की तरफ जाए या मतलब कि आप हदीसी किस्सा में देख लें, इन्नामा युरिदुल्लाह की आयत पढ़ लें, तो बीवी तो मरकज है दीन का। बिल्कुल बीवी ही से पहचान करवाई जा रही है कि ये इनके बाबा हैं, ये इनके शौहर हैं, ये इनके इनके बेटे बेटे हैं। हैं, ये इनके हाँ दूसरे बेटे हैं। तो जनाबे हाँ सैयदा तो मरकज है, और जाहिर मरकज तक जो अपने पहुंच जाता है तो फिर जाहिर है कि उसको मंजिल तो मिल जाती है। मरकज तक ही पहुंचने के तमाम रास्ते हैं, और रमजान बख्शिश का सामान लेकर आए हमारे दरमियान में, तो जाहिर लैलतुल कद्र की रात यानी जो कि जनाबे सैयदा सलामुल्लाह अलैहा से मंसूब है, उस रात को जिसने पा लिया तो उसने जो है ना अपनी बख्शिश करवा ली, बख्शिश का उसका सामान हो गया। यकीनन बिल्कुल बेशक, आपने बहुत ही खूबसूरत अंदाज से चीज़ों को बयान किया मोमिन और इकराम और मोमनात। में बताता चलूँ कि ये प्रोग्राम कायम टीवी पर लाइव ट्रांसमिशन है, और रमजान मुबारक की ये खसूसी नशरियात के तौर पर ये प्रोग्राम पेश किया जा रहा है, और असरार रमजान के हवाले से हमारा ये प्रोग्राम जो है कल आखिरी प्रोग्राम होगा, और उसके बाद इंशाल्लाह बेहतर से बेहतर प्रोग्राम कायम टीवी आपके लिए लाता रहेगा। इस प्रोग्राम का आज का जो उनवान है, जो मौजू है हमारा आज का, रमजान बख्शिश का सामान, इस हवाले से हमारे दरमियान जो है क़िबला काबा मोहतरम जनाब मौलाना कम्बर अब्बास रिजवी साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं, जो कि आपके सवालात के जवाब भी दे रहे हैं, और
चीज़ों को वाज़े तौर पर बहुत ही बेसिक अंदाज से और सब चीज़ों को वाज़े तौर पर बयान कर रहे हैं, ताकि हमारे समझ में बातें बहुत आसान रास्ते से आ जाए, और ज़ाहिर है कि वो सहल ज़बान में हम तक बातें पहुंचा रहे हैं ताकि हम बआसानी से चीज़ों को समझ सकें। क्योंकि तौज़ीहुल मसाइल में डायरेक्ट आप जाकर उठा कर पढ़ना शुरू करते हैं मसले मसाइल को, या रमज़ान के बारे में, या रोज़े के बारे में, या नमाज के बारे में, तो एक मुश्किल हो जाती है, क्योंकि ज़ाहिर है उसमें जबान जो इस्तेमाल की जाती है वो थोड़ा सा हमारी अपनी समझ से बाहर होती है, क्योंकि टर्मिनोलॉजी होती है जिस तरह मेडिकल में और साइंस में और दीगर सब्जेक्ट्स के अंदर जो टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल होती है, इसी तरह से इन किताबों में इस्तेमाल होते हैं, उसको ज़ाहिर किताब ही खाली काफ़ी नहीं है कि जैसे नारे लगते हैं, वो किताब ही खाली काफ़ी नहीं है, किताब को बताने और समझाने वाला भी हमें चाहिए होता है। ज़ाहिर कि स्कूल और यूनिवर्सिटी कॉलेज के अंदर अगर किताबें वो जाकर खरीद के लेकर आ जाए और बैठकर पढ़ना शुरू कर दें तो हम कुछ भी नहीं सीख सकते, सिवाय इसके कि मुमकिन है कि हम किसी गलत रास्ते पर निकल जाएं। इसी वजह से जो उस्ताद होता है, जो उस किताब का माहिर होता है, हमें उस तक रसाई करनी चाहिए और उससे सीखना चाहिए। तो तौज़ीहुल मसाइल बेशक हमारे घरों में मौजूद होती है, और दूसरी मफातिल जिना जो है शेख अब्बास कुमी साहब की, हमारे घरों में मौजूद होती है, लेकिन हमें इस्तेफादा हासिल करने के लिए अपने उलमा तक हमें जाना पड़ता है, क्योंकि वो उसके एक्सपर्ट वही होते हैं। जिस तरह लैलतुल कद्र के बारे में उन्होंने बताया कि जनाब सैयद सलामुल्लाह अलैह से इमाम जाफर सादिक अलैह सलाम की उन्होंने एक हदीस को रकम किया और बयान किया कि किस तरह से लैलतुल कद्र बीबी से मंसूब है, कि हम अगर तस्बीह भी पढ़ते हैं तो उस रास्ते तक पहुँच जाते हैं और हमारी बख्शिश का सामान हो जाता है। तो इसी जिम्मे सामान आएंगे, सवाल हमारे पास आए कि रमज़ान मुबारक में बेहतरीन अमल क्या है? ऐसे तो सोना भी जो है इबादत है, जागना भी इबादत है, बोलना भी इबादत, ये प्रोग्राम हम कर रहे हैं ये भी इबादत है, तो लेकिन सबसे बेहतरीन अमल क्या है? ये सवाल बहुत अच्छा आपने किया। तो जवाब से पहले बस मैं एक आपको थोड़े सा हमीम कर दूं कि कंबर नहीं है, कमर नाम है। आपने कंबर इस्तेमाल किया नाम मेरा, तो कोई बात नहीं पहले से। तो अच्छा, तो ये सवाल असल में शबान के महीने में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे थे रमजान शरीफ के बारे में, तो मजमे से किसी ने सवाल किया कि या रसूल अल्लाह सबसे बेहतरीन अमल क्या है रमजान में? तो अब देखिए, इस सवाल को जवाब देने वाले कौन है? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और सवाल किसने किया? मौला अली। तो पूछने वाला कौन है और बताने वाला कौन? तो आप फरमाते हैं कि बेहतरीन अमल ये है कि किसी हराम को अपने जिस्म में दाखिल नहीं होने दे, कोई हराम अमल मेरे करीब ना हो, उस अमल को ना अप्रिशिएट करना है, ना उसकी तरफ देखना है, ना उसकी तरफ, ना उसको छूना है, ना उसको अपने अंदर इनहेल करना है। ये सब में बड़ा अमल को मैं रमजान शरीफ का क्या कहना है, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह से। ये तो बहुत ही गहरी बात है इस पे कि जाहिर है कि रमजान में 30 रोजे जब हम रखते हैं और एक रमजान के एक दायरे में हम जब आ जाते हैं, उस माहौल भी कह सकते हैं कि माहौल के दायरे में जब हम आ जाते हैं, तो हमारी प्रैक्टिस हो जाती है साल भर के लिए कि हमारी गजा में भी हराम शामिल ना हो, हमारी आंखों में भी हराम शामिल ना हो, हमारी जबान पे भी हराम शामिल ना हो, हमारे किसी फेल में हराम शामिल ना हो, ये हमारे जायरे के प्रैक्टिस इसमें हो जाती है। तो सबसे जायरे बेहतरीन अमल रमज़ान में जो कि आपने बयान किया कि हमारी गजा में और हमारे मामलात में कोई हराम चीज़ें शामिल ना हो, तो माजरत के साथ कि क्योंकि मेरे पास जो आपका नाम लिखा हुआ था कम्बर ही लिखा हुआ था, तो इसलिए मैं बार बार कम्बर ही नाम आपका ले रहा था, कमर अब्बास रिजवी आपका क़िबला का नाम है। अब तमाम मामलात नोट कर लें, क्योंकि ये मेरी अपनी कोताही या गलती है कि मुझे पहले ज़ाहिर है कि वो जो फ्लायर निकला है उसमें भी गालिबन कम्बर ही लिखा हुआ है, कम्बर लिखा, मैंने देखा नहीं, कमर तो जो नहीं जी, तो वो इस वजह से इस पर ये कोताही हो गई, मैं माजत चाहता हूँ। इसमें क़िबला एक सवाल और आए कि रमज़ान में जो है तज़किया नफ्स, जाहिर है कि इससे मरबूत हो गई बात जो आपने अभी बयान की है, तो हम चाह रहे थे कि इस हवाले से कुछ और मजीद बात हो जाए कि तज़किया नफ्स हम किस तरह से अपना करें। जाहिर है कि तज़किया नफ्स होगा तो बख्शिश होगी, बख्शिश होगी तो बख्शिश का सामान होगा और फिर जन्नत की तरफ जाने का रास्ता बन जाएगा। ठीक है जी, तो देखिये हम को देखना है कि हम क्या हैं,
जो हम तौहीद का नारा लगाते हैं, हम तौहीद पसंद हैं या तौहीद परस्त? ज्यादातर हम तौहीद पसंद हैं कि हम अल्लाह को एक मानते हैं, सारे काम अल्लाह करता है, सारा जिंदगी देता है, मौत देता है, काम देता है, रिस्क देता है, तरक्की देता है, ये हमारा मानना है। अब हमको देखना है कि खुदा हम में कितना है, हमारी जिंदगी में कितना शामिल है, ताकि हम ये देख सकें कि आया हम तौहीद परस्त हैं भी या नहीं। तो तौहीद परस्त बनना है हमको, तौहीद को खाली मानना नहीं है। तौहीद परस्त उसी वक्त होगा जब आपकी जिंदगी का हर अमल में आपका रब शामिल है। अब देखिए, आप चिकन खाते हैं, ठीक है, कौन सी बड़ी बात है, आप भी चिकन खा रहे हैं, दूसरा भी चिकन खा रहा है, आपने उस चिकन को खाया जो उस पे अल्लाह का नाम लेके खाई, और दूसरा आया उसने उस चिकन को वैसे, वो कहता है टेस्ट तो वही था, है चिकन, क्या फर्क पड़ा? जी, फर्क यही पड़ा कि आपने जो तौहीद का नारा बुलंद किया था उसको जी, साबित जी, किया कि मैं उसके नाम लेके कोई काम नहीं करता, उसके नाम के बगैर कोई काम बिल्कुल करता बिल्कुल, वाह वाह वाह, हालांकि वही चिकन थी जो आपने खाई, वही चिकन उसने खा ली जो जो गैर अल्लाह को मानता है, लेकिन आपने ये साबित किया कि मैं तौहीद परस्त हूं। आपकी इस बात से साबित हुआ कि आपका नफ्स इस बात की गवाही देता है कि आप वजूद खुदा के काहिल, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, वजूद खुदा का काहिल ही आपको गुना से रोकता है। वाह, देखिए, कोई भी शख्स जब गुना करता है वो उसी वक्त करता है जब वो वजूद इलाही का काहिल है। ये वजूद इलाही का हर वक्त हर जगह कायम रहना इस बात की, इस बात के लिए बताया गया था, आप इसी की मार्फत थी कि इंसान गुनाहों से रुके। जब वजूद इलाही इंसान के दिल से निकल जाता है, वही गुना, वही शैतान आ जाता है। तो बेहतरीन काम यही है, अपने आप को इस गुना में संभालने का, अपने आप को अपनी तरबियत दें तौहीद की और वजूद खुदा की, यही वो दो अमल हैं जो आपको हर गुना से बचा ले जाएंगे। और इस माह रमजान में पूरे महीने आप इसकी प्रैक्टिस करते हैं, हालांकि आप कोने में जाके छुप के खा सकते हैं, लेकिन तसव्वुर के वो देख रहा है, मैंने तो उसके लिए रोजा रखा, क्या कहने, ये तसव्वुर आपको देखिए खाने नहीं दे रहा, जो तसव्वुर आपको खाने नहीं दे रहा है तो क्या वही तसव्वुर आपको गुना करने देगा? इसका मतलब है कि वो तसव्वुर सिर्फ इस रमजान शरीफ के महीने में रहता है, इसके बाद उस तसव्वुर को हम खत्म कर देते हैं। नहीं, हमको अपनी जात से, अपने आप से ये वादा करना है कि हम इस तसव्वुर को हर लम्हे हर वक्त अपनी जिंदगी का साथ बना देंगे। क्या कहने, इंशाल्लाह फिर आप किसी गुनाह की तरफ नहीं बढ़ेंगे, क्यों? वो देख रहा है, बेशक, यकीनन यकीनन, बिल्कुल जाहिर है कि हमें, हमारे जहन में जब हर वक्त तसव्वुर वजूद बारी ताला हर वक्त रहेगा, तो जाहिर हम देख रहे होंगे कि ये खुदा, हम सोचेंगे जब जिस वक्त कि अल्लाह हमें हर वक्त देख रहा है, अल्लाह मौजूद है, और उसी का हमारे जहन में तस्वर रहेगा, तो हम गुनाहों से यकीनन बच सकते हैं। जैसे रोजे में इसकी बेहतरीन प्रैक्टिस है कि आप रोजे में, आप जाहिर है कि छुपके कहीं पे भी जाके पानी पी सकते हैं, छुपके कहीं पे भी जाके खाना खा सकते हैं, स्पेशली इन हमारे इन ममालिक के अंदर, कैनेडा और अमेरिका जैसे मुल्कों में या यूके में, कि आप जाहिर है कि यहाँ तो बाहर ऐसा माहौल नहीं है कि चूंकि खाने पीने की चीजें भी बंद हो या यहाँ पे कुछ ऐसे मसले मसाइल हो, यहाँ तो बहुत आसानी है कि रोजे को छोड़ना, यहाँ रोजा छोड़ना बहुत आसान तरीके से इंसान छोड़ सकता है। तो लेकिन जाहिर है कि वजूद बारी ताला अल्लाह हमें हर जगह देख रहा है, अगर ये हमारे जहन में तसव्वुर रहेगा, तो यकीनन हम अपने उस रोजे को भी परहेजगारी के तौर पे रोजे को लेकर चलेंगे। जैसे मैंने एक पहले प्रोग्राम में भी कहा था कि आमतौर पर मैंने शुरू के दिनों में ऐसा देखा लोगों में कि लोग क्या करते थे, पाकिस्तान में भी आमतौर पर ये माहौल नजर आया था कुछ दीगर लोगों में, कि रोजा रखने के बाद से वो जाते थे और जाके जो है ना वो 3 घंटे की कोई मूवी लाकर बैठ गए और लगाकर बैठ के, और जी रोजे का टाइम कट रहा है, तो मतलब एग्जाम में कॉन्सेप्ट ये रहता था कि रोजे का टाइम काटना है, रोजा कट रहा है। हालांकि होना ये चाहिए कि ये जो हम जिसमें सुबह फजर से लेकर, यानी जिस वक्त हमने सहरी से रोजा रखा है और मगरिब तक के दरमियान में हम एक इबादत में सोना उठना बैठना चलना फिरना, तो हमें ये चाहना चाहिए कि ये वक्त बढ़ जाए, कि बनिस्बत इसके कि हम इसको बोझ समझ के बोले काटना, रोजा काटना है किसी भी तरह, चाहे यूं कट जाएगा वहां चले जाते हैं, मतलब एक तरह के हमें बहुत ही माजरत के साथ तमाम मोमिन मोमिनात से कि ये कॉन्सेप्ट हमारे जहनों में रहता है, तो हमें इस कॉन्सेप्ट को निकाल कर फेंकना पड़ेगा।
क्योंकि हम रिजाए इलाही के लिए रोजा रख रहे हैं, खुदा ने का रोजा मेरे लिए है और मैं ही इसका अजर दूंगा और खुदा ने अपना मेहमान बनाया हुआ है, तो जाहिर इसका जितना ज्यादा वक्त बढ़ जाए इतना अच्छा है, और 30 के बदले 60 दिन के रोजे हो जाते तो ये और अच्छा होता कि हम खुदा के करीब से करीब तर होते चले जाते और हमारी प्रैक्टिस रहती कि हम जो है ना जाकर जो है दूसरी फ्रेंचाइजेस से उल्टी सीधी चीजें जो लोग मतलब खा लेते हैं कि नहीं ठीक है जी ये तो ये वेजिटेबल है तो खा लो, ये जो है ना मतलब ये फ्राइज किया हुआ नहीं है, मतलब खुद की अपने लेकर आते हैं मसाइल को और वो हम दिल के खुश रखने को जो कहते हैं कि जी बस ठीक है खा के चले जाते हैं आगे की तरफ, तो जिससे हमारा बॉडी ताहिर नहीं रहती, खून नजिस हो जाता है और वो उसके फिर मामला बहुत आगे की तरफ चले जाते हैं। इस पे जाहिर है कि ये हमारा मौजू नहीं है लेकिन बात आई थी तो बयान कर दी, क्योंकि हम बख्शिश की तरफ जा रहे हैं और रमजान में मौजूद हैं और बख्शिश का सामान कर रहे हैं इसमें कि हम अपना एक बैग तैयार कर रहे हैं जिसमें अपने बख्शिश के लिए जो सामान है वो चीजें उसमें जमा करते चले जा रहे हैं आखिरी वक्त के लिए, ताकि जाहिर मौत बरह के किसी भी वक्त आ सकती है और ये सारे इम्तिहान तो हैं हमारे लिए, इबरत के इम्तिहान हैं, एक कोरोना जिसपे कोई इख्तियार ही नहीं है किसी को, अब इंसान इंसान से बच रहा है, डिस्टेंसेस रख रहा है, फासलों पर खड़ा हो रहा है, लोग एक दूसरे से बात करने के लिए जो है ना नहीं चाह रहे हैं कि भाई वो कोई मेरे घर पे आए और ना आए, इधर छुप जाए उधर चले जाए कहाँ चले जाए, लोगों को अभी तक कुछ पता नहीं है, हमारे लिए इबरत है। तो जितना हम खुदा के नजदीक होते चले जाएंगे हम इन चीजों से बचते चले जाएंगे, परहेजगारी की तरफ जाएंगे हमारी रूहानियत में बहुत तहारत आती चली जाएगी, हम इरफान की मंजिल की तरफ जा सकते हैं। तो जाहिर है कि हम क्योंकि हमारा मौजू है ऐसा रमजान बख्शिश का सामान, तो ये इस मौजू में तमाम चीजें आ जाती हैं। तो इसमें खिलाफ भी मैंने जैसे जिक्र किया कि जाहिर है कि जो तकवा लोग इख्तियार करते हैं वो तो चाहते हैं कि हम साल भर रोजे रखें, तो रमजान में आए खाली 30 रोजे ही क्यों रखे गए, अब ऐसा क्यों नहीं हुआ कि जी खाली 15 रोजे रख देते या 10 रोजों के अहकाम आ जाते या पूरे साल कहते जी रोजे आपको परहेजगार होना है, जी आपको साल भर परहेजगार रहना है, तो ये 30 ही रोजे क्यों रखे गए, वाजिब क्यों किए गए। वेरी गुड, आपने ऑलरेडी बहुत अच्छी एक्सप्लेनेशन की पाकिजगी की, माशाल्लाह काफी आपकी मार्फत है, मैं बड़ा खुश हुआ कि आप माशाल्लाह मुझसे ज्यादा आप ही मोमिनीन को इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, मैं हैप्पी, तो वेरी गुड, लाइक यू नो आई लाइक दिस। उलमा इकराम जो है आप जो है जाहिर सामने बैठे हुए हैं तो मेरी हिम्मत है कि मैं कुछ कह सकूं और उसमें किसी मुकाम पर कोई गलती होगी तो मैं इस्लाह के लिए एक आलिम मेरे सामने मौजूद हैं कि जो कि जाहिर के इस्लाह फौरी तौर पे कर देंगे, अगर जाहिर मैं उस फील्ड का नहीं हूँ, हर आदमी की अपनी फील्ड, मैं तो जाहिर के बेसिकली तो मैं इंजीनियर हूँ, इंजीनियरिंग करने के बाद से जो वो पूरा ही शोभा लग रहा तो कैनेडा में आने, क्योंकि नोहा खानी मनकबत सलाम गुजार करता हूँ मैं, मौलाना बीबी ने मुझे हाथ पकड़ा हुआ है बचपन से, अंजुमन में नोहा खानी ये करता रहा हूँ मैं, तो यहाँ कैनेडा में आने के बाद से कायम टीवी वालों ने, क्योंकि जब ये इस चैनल को इंट्रोड्यूस करवाया और लेकर चले हैं, पहला चैनल कैनेडा का जो कायम टीवी है शिया चैनल, तो जब ये लेकर चले तो इन्होंने हम लोगों से जाहिर कहा कि आप लोग आके प्रोग्राम को थोड़ा बहुत लेकर चले, तो बस टिफले मकतब है तो जो आता है कह देते हैं, उस पर गलती भी हो सकती है और मैं जाहिर माजत बार बार करता हूँ, किसी का दिल ना दुखे सबसे अच्छी बड़ी बात ये होगी। तो जब कोई आलिम मेरे सामने बैठे तो मेरी हौसला अफजाई यूं हो जाती है कि अगर मैंने कोई चीज गलत कह दी या पढ़ दी तो फौरी तौर पे उसकी इसलाह हो जाएगी, ऑन एयर कोई गलत बात नहीं जाएगी, तो ये सबसे अच्छा हो जाता है, इसलिए आप लोगों का हौसला है तो इस बिना पे ही जो है मैं कह पाता हूँ। तो था कि 30 रोजे ही क्यों रख दिए गए, वाजिब किए गए, आया 60 और पूरे साल के रोजे क्यों नहीं रखे गए। आपके बारे में पहले थोड़ा सा, मौला फरमाते हैं कि जब कोई हक बयान शुरू करता है और हमारे हक में बोलता है, हमारा चाहने वाला हो, तो जबान उसकी होती है लेकिन जुमले हमारे होते हैं। जी बिल्कुल, क्योंकि उसने नियत की कि वो हक पे बोलेगा, तो अब हक वाले आ जाते हैं आपकी मदद करने के लिए, इसलिए आप माशाल्लाह एक रवानी में चलते हैं, इसलिए नहीं कि आपके अंदर कुछ है, कोई आपसे करवा रहा, जैसे आपने अभी फरमाया कि आप जनाब मनकबत भी पढ़ते हैं, सलाम भी पढ़ते हैं, और माशाल्लाह क्योंकि आपने अपने आप को हैंड ओवर कर दिया किसी के हवाले, और किसके किया है, जो बाब इल्म, अब वो बाब इल्म से सिर्फ मनसिक हो जाए, मनसूब हो जाए तो क्या मिलता है आपको नहीं मालूम, मुझे नहीं मालूम वो किसको क्या कहते हैं। बेशक, यकीन है, बिल्कुल। आते हैं आपके जवाब की तरफ, तो ये सवाल असल में मेरे मौला से किया गया
तो आपने फरमाया कि क्योंकि हजरत आदम ने जब अनाज खाया तो उस अनाज के असर को जायल होने के लिए उनकी बारी से 30 दिन लगे। अच्छा अच्छा ओ। इस वजह से अल्लाह ने 30 रोजे रखे, और वो यही चाहता था कि आपकी जुर्रियत को भी ये एहसास हो इस बात का कि एक दफा हराम खाने से कितना जिस्म के अंदर ये असर करती, क्योंकि जब तक आपके शिकम पाक नहीं होंगे, हराम होगा, आप हक बात को नहीं समझ सकते। क्या कहना, देखिए कर्बला के मैदान में आप इंट्रोड्यूस कर रहे थे मौला खुद से कि तुम्हें क्या हो गया, क्या मैंने दीन बदल दिया है, क्या मैंने नमाज को बदल दिया है, क्या मैंने शरीयत मोहम्मदी के अलावा कोई और शरीयत तुम पे मैंने लागू कर दी है, क्या मुझे मालूम है कि तुम क्यों नहीं समझ रहे, इसलिए कि तुम्हारे पेट भर गए हैं हराम से, नजिसों। तो निजासत के जायल करने के लिए कभी कभी हम अटेंशन में हराम खा लेते हैं, कभी कभी बेध्यानी में, जैसे आप कभी रेस्टोरेंट में गए, एक मतलब ऐसा हुआ हम रेस्टोरेंट में पहुंचे तो दोस्त साथ था, तो उसने कहा कि आइए, मैंने कहा भाई खाना हलाल है यहाँ पे, उन्होंने कहा देखिए आप यहाँ सारी लिखा हुआ है, आयतुल कुर्सी लिखी हुई है और कलमा लिखा हुआ है, और आप देखिए अल्लाह के नाम लिखे हुए तो हराम कैसे होगा। मैंने कहा चलो भाई आपके कहने पर, जो शरीयत का है आप मुसलमान आप लेके आए, आप बेहतर जानते हैं। अभी मैं बैठा ही था तो उन्होंने आके पूछा कि भाई खाने में क्या कहा, तो उसने जिसने बताना था कि खाने में क्या कहा, तो उसने अंदर से आवाज दी कि शंकर खाने में आजकल क्या क्या है। तो देखिए आप, तो अल्लाह ने तो बचाना था तो बचा दिया। तो हमको बहुत एहतियात करनी है, क्या कहने, क्योंकि इस जो खुराक आप खाएंगे वो बनेगी खून, और जब वो खून बन जाएगा तो वो खून एक्सेप्ट नहीं करेगा और ना आपकी दुआएं कबूल होने वाली है। है। जो हम कहते हैं कि भाई मैंने दुआएं तो बहुत करी, नमाज भी पढ़ के देख ली, पता नहीं क्यों, वो वजह यही है कि आपने स्टार्ट गलत कर लिया। तो मेरे मौला ने कहा था कि पहले अपने जो पहले से अंदर आपके अंदर आ चुका है उसको तो निकालें, ताकि आपको न्यू आ गई आए, आपको नया इल्म आपको मिले, नई मार्फत आपको मिले, फिर आपके अंदर खुद ब खुद ही वो रूहानियत पैदा हुई जैसे कि आपने, और जब वो रूहानियत पैदा हो जाती है तो इंसान के लिए मार्फत के दरवाजे खुल जाते हैं। ये नमाज रोजा सब क्या है असल में, क्या अल्लाह को चाहिए, क्या अल्लाह को चाहिए कि पांच वक्त की आप नमाज मेरे सामने पढ़ते रहो, सिवाय इसके कि कब तुझको मार्फत की आगही हो जाए। सुभान बार अल्लाह। बार पढ़ने से किसी दिन तो सोचेगा कि मालिक यौम दीन का मतलब क्या है, किसी दिन तो सोचेगा कि सरात मुस्तकीम क्या है, किस दिन तो सोचेगा अन अमता अलैहिम कौन है। सुभान अल्लाह। ये मार्फत के लिए उसने दरवाजे खोले थे, वरना कहना ही काफी है, लेकिन बार बार आपको बुला के वो जिस चीज की कोशिश कर रहा है कि इंसान समझे, वो उसकी मार्फत है। जब मार्फत आ गई तो आपका रास्ता बदल गया, जैसे कि मैंने पहले में कहा था कि हजरत हुर मार्फत के बगैर कहाँ थे, मार्फत आते ही एक पल में जहन्नम से जन्नत की तरफ। क्या कहने, तो यही मेन मकसद है कि हमको पाक व पाकीजी का बड़ा ख्याल रखना है, अपने को जब पाक व पाकीजा रखेंगे तो आपकी औलाद खुद खुद पाक जी बिल्कुल। कोशिश करनी है कोई हराम लुकमा ना मैं खाऊं ना मेरे बच्चों के पेट में जाए, कम खा लें लेकिन हराम नहीं, क्योंकि वही नजिस बन गया तो अब उसको नजिस निजासत में आपको कोई फायदा देने वाला नहीं। आप कितनी इबादत कर लें, कितने वादे कर लें, कितनी आप इल्तजा मनाजात कर लें, स्टार्ट गलत हो, जैसे आप बगैर वजू के नमाज नहीं पढ़ सकते, इसी तरह निजासत के बगैर आपका कोई अमल एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। इतना इम्पोर्टेंट है ये, जो जिसको हम मामूली लेते हैं, कहीं बैठ के खा लिया, कहीं बैठ के देखा ना। आप देखिए यहूदियों के यहाँ, मैं उनके साथ ही काम करता हूँ, हमारे यहाँ एक लिखा होता है दुकान पे हलाल बस इनफ है, हम जाके कोई इंक्वायरी नहीं करते लेके खा ले। आप किसी यहूदी के स्टोर में चले जाएं कोशर का, वहां पर जिसने उस फूड को कोशर कराया उसकी सर्टिफिकेशन है, उस राबाए का नाम है, उसका फोन नंबर है, वो जब तक वो देखते नहीं वो नहीं खाते। देखिए आप यहूदी आपके किसी स्टोर से नहीं खाएगा, आपको मुसलमान उनके स्टोर पे बैठे खाते नजर आ जाए, लेकिन यहूदी नहीं खाएगा, नहीं खाएगा, है ना। इसकी वजह क्या है, देखिए कुछ चीजों पर वो अटल हो गए कि हमारे इमाम ने ये बता दिया, तो अब हमारा क्या फर्ज बनता है, हम तो इमाम मुत्तकीन के चाहने वाले, तो हम लोगों को कि हमको सबसे ज्यादा हमारे पे, हमारे इमामों पे तो आयत आई जो आपने पढ़ी शुरू। जी जी वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कबला बहुत ही खूबसूरत अंदाज से जाहिर है कि 30 दिन के रोजे ये इसीलिए रखे गए हैं कि आपने जैसे जनाबे हजरत आदम और बीबी हवा के बारे में आपने बयान किया,
और वहां से रेफरेंस देते हुए आपने 30 दिन के रोजों के जायरे के इसलिए रखे गए ताकि हमारे अंदर से जो है ना तमाम नजासतें निकल जाएं बाहर, और वक्त होता है कि हम जायरे के गैर दानिस्ता तौर पर किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं या बाहर जाके ही हम किसी भी चीज को कोई हम गलती से भी खा लेते हैं तो वो हमारे जायरे जिसे में शामिल रहते हैं। तो 30 दिन के रोजों में होता ये है कि वो फिर चीजें पाक हो जाती हैं और हम फिर यस दोबारा तहारत की यस तरफ आ जाते हैं। कि जैसे कहा जाता है कि जो हज करते हैं अपना हज करने के बाद से ऐसा ही इंसान ताहिर होता है जैसे माँ के पेट से पैदा हुआ इस वक्त। तो ये रमजान के रोजे जो हैं वो हमें उसी तरफ लेकर जाते हैं किबला बहुत। और यकीनन आपने जो एक मिसाल दी है कि रेस्टोरेंट में गए जी वो इस तरह से उसने शंकर आवाज दी, ये तजुर्बा तो बहुत हुए हैं मेरे साथ। तो जाहिर है कि चाइनीज रेस्टोरेंट में जाने के बाद से खाने काबा की तस्वीर लगी हुई बहुत बड़ी तस्वीर खाने काबा की, और ला इलाहा मोहम्मद रसूल ये सब चीजें लिखा हुआ, मैं उठकर बाहर आई क्योंकि जाहिर है अंदर जाकर देखा तो वो बेसिकली हलाल नहीं था। और हलाल अगर हलाल गोश्त पता नहीं था नहीं था उसके पास, लेकिन ये कि वहाँ का माहौल हलाल नहीं था। वो जाहिर है कि यहाँ पे वो चीजें बयान करने से मैं कासिर हूँ। प्रोग्राम का जाहिर है कि एक दौरानिया होता है किबला, वक्त होता है और इसमें आप हमारे साथ शामिल हुए और मैं इंतहाई ममनून और मशकूर हूँ। लेकिन उससे पहले मैं थोड़ा सा आपसे एक सवाल जो कि आपके मुताल्लिक ही है वो करना चाहूंगा कि मेरे इल्म में है कि आपने आपने एक किताब आपने लिखी है, तो मैं चाह रहा था थोड़ा सा आप अपनी उस किताब का तारुफ, जबकि आप साइंस के स्टूडेंट हैं कराची यूनिवर्सिटी से, आपने मैथ में जो है मास्टर्स किया हुआ है और उससे पहले आप पंजाब में इंजीनियरिंग आप पढ़ रहे थे, तो वहां से आप फिर वापस आकर कराची यूनिवर्सिटी में आपने मैथ में मास्टर्स किया है। तो मैथ में मास्टर्स करने के बाद जो है आप इस तरफ आए, जाहिर है कि ये इल्म हासिल करना इतना आसान नहीं है, और वो इल्म तो फिर भी जाहिर दुनियाई मामलात हैं उसको लेके चलने के लिए वो इल्म भी जरूरी है। तो दोनों चीजें एक साथ आपके साथ हैं इस वक्त। तो आपने एक किताब लिखी है जो मेरे इल्म में, तो उसके बारे में थोड़ा सा मैं चाहूंगा कि तारुफ करा दीजिए। जरूर बेशक। मसला ये था कि जब मैं आया यहाँ पर तो मैं इतना दीन को फॉलो नहीं करता था जितना के करना चाहिए। यही नहीं कि मैं कहूँगा कि जितना अब करता हूँ, जितना करना चाहिए। तो मैं जे ऐसा माहौल मिला जिसमें मुझ पर सवालों की बिछार बहुत थी, यहूदियों की, खास तौर पे यहूदियों की, नॉन मुस्लिम्स। तो उन्होंने मुझसे बार बार सवाल, बार बार सवाल, हर मामले में सवाल। और मुझे मेरे मौला का बस ये कौल याद था कि मेरा मौला फरमाता है कि अगर तुझे इल्म नहीं है तो उसका इनकार कर, अगर है तो नशर कर, लेकिन इससे वाह बेहतर है कि तू जाहिलियत की जवाब दे और उससे तू भी गुमराह हो और तूने दूसरे को भी गुमराह किया। इस बात को मेरे जहन में जो था वो घंटियां बजने शुरू हुई कि, और मैं ये भी नहीं रह सकता था क्योंकि बींग एज ए मुस्लिम मैं जवाब उसको ना दूं, तो मुझे ना जवाब ना देने पे भी नदामत थी और जवाब अच्छा ना देने पे भी नदामत थी कि मैं अच्छा जवाब नहीं दे सकता क्योंकि मेरी अपने इल्म की मार्फत कम। तो मैंने इस तरफ रुजू किया कि क्यों ना मैं पहले खुद को इस काबिल बनाऊं कि मैं उनका सही जवाब दे सकूं। तो सुभान अल्लाह सुभान मैं अल्लाह इस तरह लग गया, हालांकि मैं अपनी फैमिली भी चला रहा था, मेरे पास टाइम भी नहीं था, लेकिन मैं कोशिश करता रहता था। जब गाड़ी चलाता तो जब गाड़ी रास्ते में रेड लाइट आ जाती तो वहां रुक जाता, तो जो जो मेरे जहन में सवाल उसको लिख लेता, जवाब आता उसे लिख लेता। फिर उसके लिए मैंने स्टडी शुरू की, कुरान, सुन्नत, किताबें, ये हर मैंने तमाम सवालों पे जो किताब लिखी, इसका नाम साहिबान इल्म जिंदा है, उसका मैंने मेन जो वसीला बनाया वो आइम्मा इकराम। मैंने उसमें कोई जवाब ऐसा नहीं दिया कि मैं कह रहा हूँ, मैंने हर सवाल का जवाब जो मुझसे पूछे गए उसका जवाब मैंने वहीं से निकाला जो बाबिल इल्म के खजानों में छुपा, और उसके जवाब को मैंने इन किताबों में मैंने सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। लम्बन किया। और तो मालिक अभी अगर एहसान है, आपके मुझे पास अठारह किताब है तो साल उसके लगे अगर आप 18 साल लगे इस किताब जी को, बोलिए जी, 18 साल में लिखी है जी, अठारह साल में लगे। उसके वाह बाद फिर मैंने अपने आप को और इसमें इल्म में इजाफा किया, और लोगों और जाके उस्तादों की सोहबत में बैठा, और फिर यूनिवर्सिटी से कोर्सेज ये सब करके आज मैं इस मुकाम पे, मेरे मालिक ने मुझे पहुंचाया कि मैं जो कुछ है अपने दोस्तों के साथ, अपने अजीजों के साथ, मोमिनीन के साथ शेयर कर सकता हूँ एक तालिब इल्म होने के। अभी तक मैं इल्म हासिल कर रहा हूँ। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये आपकी इज्जत इनकसारी है, जाहिर है कि आप आलिम हैं यकीनन,
तो अब वो किताब अगर आपके पास अभी मौजूद है तो उसका अगर आप टाइटल पेज अगर दिखाएं तो जी माशाल्लाह से ये साहिबान इल्म जिंदा है माशाल्लाह, इसका उनवान ही इतना खूबसूरत आपने रखा है, मुसन्निफ सैयद कमर अब्बास रिजवी साहब क़िबला, ये बहुत खूबसूरत है। और ये किताब जो है आपकी, ये जाहिर है कि अगर कोई लेना चाहे तो ये कहाँ से मिलेगी? किताब को खास तौर पे मैंने क्या कहते हैं वो जो है स्कॉर्बो में इमाम बारगाह है वहाँ रखा था, और अच्छा अब जो मैं आ गया हूँ क्या कहते हैं लंदन में, तो जी अल मेहंदी सेंटर में किताब मौजूद है, और अच्छा इसका हदिया मैंने $20 रखा है, अगर किसी को हो तो वो $20 भी मैं इमाम बारगाह को नजर कर देता, माशाल्लाह तो सुभान अल्लाह वहाँ रखी हैं किताबें, अगर किसी को चाहिए हो, या ये भी हो सकता है कि अगर वो मिसिसागा या लंदन में या करीब में रहता है तो वो बताए तो मैं उसे मेल कर दूंगा, कोई बात नहीं। ठीक है। मैं मकसद तो नहीं हमारा यही है कि इल्म पहुंच जाए। बिल्कुल बिल्कुल, ये आपका बहुत अच्छा। देखिए आप जाहिर है कि एक साइंस के तालिबे होते हुए वहां से सफर तय करते हुए कनाडा आए, कनाडा में आने के बाद से फिर आपने जाहिर है कि ये इल्म हासिल किया, हासिल करने के बाद से आपने किताब बाकायदा लिखी कि आलिम दीन जिंदा है। और ये इसका उन्वान ही इतना खूबसूरत आपने टाइटल रखा है इसका। और जाहिर है ये काम देखें ऊपर से होता है, और मैं अपने मामलात में और लोगों से जब मैं गुफ्तगू करता हूँ तो मैं ये कहता हूँ कि ये जमीन के मामलात नहीं है, ये आसमान के मामलात हैं, बेशक कि बेशक ऊपर बैठी हुई हस्तियां वो किससे क्या काम ले रही हैं हमें पता ही नहीं, हमें तो कुछ भी नहीं मालूम है किससे क्या काम ले लेंगे हमें मालूम नहीं है। कि आपने बेशक किताब बेशक माशाल्लाह लिख दी, कि यकीनन आप जिस वक्त अपने तालिब इल्म के जमाने में होंगे और जब आप यूनिवर्सिटी में होंगे, और उस जमाने में आपने कभी शायद सोचा मैं भी नहीं समझता था, हूँ कि बिल्कुल सोचा भी नहीं होगा कि आप बेशक जो है ना हाँ ये आपको मनसब मिल जाएगा और इस लिबास में आप जो है ना सामने बैठकर इल्मी बातें कर रहे होंगे, दीन के मामलात में आप जो है ना बयान कर रहे हो, कभी सोचा भी नहीं होगा। बेशक और कभी देखें नहीं उनको सोचा। काम लेना था, कहाँ से आपको लेकर आए और लाके कनाडा में आपको पहुंचाया है, और पहुंचाने के बाद से यहाँ आपने 18 साल में इतनी बेहतरीन किताब लिखी है। और कायम टीवी के हवाले से मैं जो इसके कायम टीवी के जो प्रोड्यूसर हैं और जो भी इसको चला रहे हैं जनाब शहरयार नकवी साहब से मैं गुजारिश करूंगा कि अपने टीवी चैनल्स पे इस जो है इसको इस किताब को लेकर आए, यस इसके यस, टाइटल पेज को इसका मैं अनाउंसमेंट बड़ा करें, मशहूर और हूँ, मैं ताकि बहुत मोमिन मशहूर हूँ। मोमिनात जो है जहाँ चाहे वो इस बुक से मुस्तफीद हो। और जाहिर है इसका हदिया भी $20 तो कुछ भी नहीं है, किबला ने कुछ इमाम बारगाह तक रसाई करके पहुँचा दिया है। और मैं चाहूँगा कि इसको कायम टीवी के इस पे थोड़ा सा काम करें शहरयार नकवी साहब, और इसको जो है थोड़ा सा लोगों तक लेकर आएगी अपने टीवी चैनल ऐसा के जरिए। और उस सुभान पे अल्लाह, यकीनन ऐसा मैं भी अब किबला से वादा करता हूँ जाहिर है कि ये एक ऐसा काम है और ये सदका जारी है जो है ये तो खत्म ही नहीं होता है और जारी रहता है। आपको सवाब मिलता है फिर उसके साथ आपके माँ बाप को तो मिलता ही रहता है उसका, जाहिर है कि उन्होंने ऐसी अरे औलादे पैदा की होती है, उनकी तरबियत ऐसी की होती है कि वालिदैन मर भी जाते हैं तो उनको उसका अरे सवाब मिलता रहता है और पहुंचता रहता है। यकीनन आपके वालिदैन को भी बेशक यकीनन मिलता है सवाब, यकीन और आगे जितने बुजुर्ग हैं और जो लोग हैं उनको सवाब मिलेगा, 7 नस्लें तक मैंने सुना है कि बख्श दी जाती हैं बेशक अगर किसी बेशक घर में कोई आलिम पैदा होता है आगे पीछे की बेशक 7 नस्लें, इससे बड़ा रुतबा क्या होगा आदमी का मर्तबा। मौला ने आपको कहाँ से कहाँ तक पहुँचा दिया और बहुत बड़ी बात है। तो इंशाल्लाह मैं भी आपकी इस किताब के सिलसिले में मैं भी काम करूंगा, ये मेरा आपसे वादा है। इंशाल्लाह बड़ा मैं मशहूर आपसे हूँ, ये किताबें लूंगा और लोगों तक इंशाल्लाह अजीज मैं पहुंचाने की कोशिश करूंगा अल्लाह अपने आपको तौर पे भी खुश और रखे, कायम के जरिए भी। अल्लाह आपको यहाँ खुश पे रखे। जाहिर है कि दीगर इमाम बारगाह है, मैं उन तक भी रसाई करूंगा। बाबुल हवाज है, इमाम जमाना सेंटर है वेस्ट में जो है आपके अली इस्लामिक मिशन है, और एक बहुत ही पुराना इमाम बारगाह यहाँ का जो है बाबुल बनी हाशिम सोसाइटी, और जाहिर है मैं उस पर कुछ मेरी जिम्मेदारियां हैं तो वहां अच्छा पे भी मैं इंशाल्लाह ताला रसाई करूंगा। और जाफरिया है, मासूमी इमाम बारगाह है, इसी तरह से जो वेस्ट में है जाहिर वहाँ पे पिकरिंग में आप चले जाएं तो अल महदी सेंटर है, हुसैनिया पासमोर है, ये तमाम इमाम बारगाह तक, बाबे जहरा है, जितने भी इमाम बारगाह है मैं कोशिश करूंगा वहां तक रसाई करके आपकी किताबें वहां तक माशाल्लाह पहुंचाई जाए और लोग है जजाक, ना उसको लें और मुस्तफीद हो सके। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है। किबला बहुत अच्छा मौजू रहा आपसे, बहुत अच्छी गुफ्तगू रही इस सिलसिले में। कायम टीवी ने जाहिर है कि मोमिन मोमनात तक दीनी मामलात को पहुंचाने के लिए उलमा से रुजू किया और इस प्रोग्राम को खसूसी नशरियात के तौर पर पेश किया। इस सिलसिले का कल आखिरी प्रोग्राम है और उसके बाद आगे दीगर प्रोग्राम होते रहेंगे, लेकिन रमजान के सिलसिले का आखिरी प्रोग्राम कल है। मैं
क़िबला काबा जनाब मोहतरम कमर अब्बास रिजवी साहब का इंतहाई ममनून व मशकूर हूँ अपनी तरफ से भी, कायम टीवी की जानिब से भी कि वक्त निकाल कर आए और इस प्रोग्राम में शामिल हुए। आज का जो मौजू था हमारा रमज़ान बख्शिश का सामान, और जो उनवान हमारे इस प्रोग्राम का चल रहा है वो असरार रमज़ान के हवाले से, उसमें हमने मुख्तलिफ मौजूआत पेश किए हैं और मुख्तलिफ मौजूआत के हवाले से हमने इस प्रोग्राम को नशर किया है। अपने मेज़बान इफ्तिखार मेहदी रिज़वी को इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।